नहीं, ये नहीं, नहीं। ऐसे हाथ को रखिएगा, देखिए ऐसे हाथ को रखिएगा और वहाँ से चलाते हुए नीचे लाइएगा, क्योंकि अभी हाथ आपका नस पूरी तरह से खुल चुका है। ठीक है, अभी रुकेगा नहीं। चलाइए, उंगली चलाइए, हल्का और सटी दीवार में। ठीक, चलाइए चलाइए, पूरा जाने दीजिए, पूरा जाने दीजिए, जाने दीजिए। पूरा चला गया ना, फिर रुक तो नहीं रहा है, इतना तो जाता नहीं था ना। अब पूरा आ गया हाथ। अब हाथ चलाते हुए नीचे लाइए। इसी को रोज सवेरे सवेरे कम से कम 50 बार सुबह में और 50 बार शाम को चलाना है। अभी आप 5 बार चलाइए। हमको ड्यूटी है सर 8 बजे से लेकर के 11 बजे रात में, तो हम कखनी करेंगे सर? और हमको यहाँ बजाइए, 24 घंटा मेहनत करना है। नमस्कार। नमस्कार। क्या नाम हो गया आपका? जमुना रविदास। जमुना रविदास। आपका घर कहाँ हो गया? चतरा जिला। चतरा जिला है। आपका समस्या क्या रहता था? हमारा समस्या सर ये हाथ नहीं उठता था। हाथ कितना उठता था पहले? इतना उठता था। पहले हाथ इतना उठता था आपका, अभी कितना उठता है? उठा के दिखाइए तो। हाथ तो पूरा उठने लगा। आज दूसरा सीटिंग है आपका जी। इलाज में थोड़ा दर्द होता है? हाँ, होता है दर्द। अभी कैसा है? अभी ठीक है सर। अभी ठीक है। आप लोगों को क्या संदेश देना चाहते हैं? आपको नजदीक रखो। हम लोगों को संदेश ये देना, जो कमजोरी आपको दिक्कत में है, शरीर में परेशानी दर्द है, परेशानी है, यहाँ आइए, यहाँ आइए, समय लगेगा, ठीक हो जाएगा। समय लगेगा, ठीक हो जाएगा। आपका ठीक हो गया? दिखाइए। हमारा ठीक हो गया। बिल्कुल ठीक हो गया। चलिए, जय श्री राम। जय श्री राम।